भाई लोगों क्लीन कर लिया, खोल भी लिया, और जो इसमें प्रॉब्लम थी वो आपको वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जल्द से जल्द वीडियो आने वाली है। और ये गलती मत करना कि चैनल को सब्सक्राइब ना करें, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। आप लाइक भी करते हो, देखते भी हो, कभी कभी है ना आप सब्सक्राइब नहीं करते हो। कर लो यार, फ्री है बिल्कुल, कोई पैसा नहीं लगेगा। चलो मिलते हैं फुल वीडियो डिटेल में आगे, जो कि जल्द से जल्द मैं यूट्यूब पे अपलोड करने वाला हूँ। तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है दोस्तों। इसमें जो भी प्रॉब्लम थी वो मैंने सॉर्ट आउट कर दी है। अब इसको फिटिंग का प्रोसेस शुरू कर दिया है मैंने। चलिए मिलते हैं वीडियो में।